सो हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं राजू जी। आज हम बताने वाले हैं ये जो साइकिल आप देख रहे हैं हीरो कंपनी का है, ठीक है, बज मॉडल साइकिल है। तो ये साइकिल जब हम साइकिलिंग करते हैं तो एक आवाज़ आता है कट कट कट, इस तरीका का। एक पेडल मारते तो आवाज़ आता है कट, फिर एक पेडल मारते तो आवाज़ आता है कट, फिर 4 पेडल मारते 5 पेडल मारते तो फिर आवाज़ आता है कट कट। ये कट कट का जो आवाज़ आता है किस जगह से आता है मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ अच्छी तरीके से। और ये आवाज़ को किस तरीके से आप बंद कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही ईजी है और आसान है, आप आसानी से अपने से कर सकते हैं विदाउट मैकेनिक के। सो गाइज, मैं इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में और अच्छी तरीके से बताया हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पे इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। और लाइक करने के बाद और अदर दोस्तों को जरूर शेयर करें, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल है और अदर दोस्तों को काम में आने वाला है वीडियो। सो गाइज, आप लोग को ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, जैसे कि देख रही है हमारा ओल्ड मॉडल का साइकिल है, ठीक है, हीरो कंपनी का। इसका जो बटन कप एक्सल सेट है, ठीक है, जब हम लोग साइकिलिंग करते हैं तो सबसे ज़्यादा दबाव इसी चीज़ पर पड़ता है, पैडलिंग पर। तब जाके साइकिल हम लोग का आगे बढ़ता है और हम लोग साइकिलिंग कर पाते हैं। तो अधिकतर क्या होता है कि पुराना हो जाने के बाद साइकिल का जो है ये बटन कप एक्सल सेट खराब हो जाता है, ठीक है। इसका एक और नाम है बीबी कप एक्सल सेट, इसे बोले जाते हैं। इसको बटन कप एक्सल सेट जब खराब हो जाता है, ठीक है, अंदर का जो जब सामान खराब हो जाता है तब यहाँ से साउंड का प्रॉब्लम आता है और ये आपका प्ले भी हो जाता है, ठीक है। ये प्ले हो जाता है, पूरा हिलने लगता है। तो इसका वजह से क्या होता है कि साउंड भी आता है और चलाने में बहुत बेकार लगता है। तो आप अगर निकलता नया साइकिल लिए हुए हैं और आपके पास यार नया साइकिल है तो उसमें अगर ये साउंड का प्रॉब्लम आता है कट कट का, अगर आप पैडलिंग करते हैं तो वो किस जगह से आता है। एक भाई ने हमें कमेंट भी किए थे कि आप मुझे बताइए कि साउंड का जो पैडलिंग करते हैं तो साउंड का प्रॉब्लम कहाँ से आता है, उसका सोल्यूशन क्या है। तो मैं आज यही चीज़ इस वीडियो में बताने वाला हूँ ताकि आप लोग को सबको मालूम हो जाए किस तरीके से ये साउंड का प्रॉब्लम को आप दूर कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला बात, अगर आपका पैडल खराब होगा या फिर बहुत दिन से रखा हुआ होगा साइकिल, अगर आप निकाल रहे हैं वायलिंग कर दिए हैं, इस जगह में वायलिंग होता है, ठीक है, और नहीं किया तो वायलिंग कर लीजिएगा। उसके बावजूद भी अगर आवाज़ आता है, ठीक है, कड़कुड़ का, तो ये पैडल का आवाज़ आता है। कड़कुड़ का आवाज़ जो आएगा वो पैडल का आएगा, ठीक है, और कोई दूसरा आवाज़ पैडल से नहीं आता। पैडल का आवाज़ जो आएगा कड़कुड़ का आता है, क्योंकि वो गोली का होता है, ठीक है, बॉल बेयरिंग का होता है, इसके लिए उसका आवाज़ जो कड़कुड़ का होता है। लेकिन यहाँ का जो साउंड आता है, ठीक है, आप जब पैडलिंग करते हैं तो आपको जो साउंड आता है कट कट, एक पैडलिंग करते हैं तो कट, इसमें जो है दबाव पड़ता है, ठीक है। दबाव पड़ने की वजह से क्या होता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा थ्रस्ट पैदा हो जाता है, ठीक है। तो इसके वजह से यहाँ पर अगर सही से ये जो कप आप देख रहे हैं, ये कप क्या होता है कि लूज रहता है, ठीक है। टाइट आपको दिखेगा कि पूरा फुल टाइट है। अगर आप इसको प्ले भी करके देखेंगे ना, इस तरीके से आगे पीछे हिला करके, ठीक है, तो फिर भी आपको प्ले नहीं बताएगा, एकदम प्रॉपर्ली टाइट बताएगा। तो जी नहीं, वो प्रॉपर्ली टाइट नहीं रहता, वो क्या होता है कि कप लूज होता है, ठीक है। और अभी जितनी भी हाइब्रिड मॉडल के साइकिल आ रही है सब में बेयरिंग दी जा रही है, ठीक है। तो उसमें जो वो भी प्रॉपर्ली टाइट रहता है, लेकिन वो जो है पूरा फुल टाइट नहीं रहता। फुल टाइट नहीं रहने के कारण से क्या होता है कि जब पैडलिंग का जब थ्रस्ट पड़ता है, जब हम लोग साइकिलिंग करते हैं, ठीक है, जब पैडलिंग का थ्रस्ट पड़ता है तो ये क्या होता है कि कप जो होता है, कप जो अपने जगह से क्या होता है थोड़ा सा प्ले हो जाता है, ठीक है, अपने जगह से घसक जाता है। वो घसकता किस कारण से, लूज होने का वजह से, ठीक है। ये कप जब आप खोलिएगा, ठीक है, जब आप कप खोलेंगे तो पूरा फ्री रहता है। इसके बारे में मैं एक वीडियो ले आऊँगा। एक भाई ने हमें कमेंट भी किए हैं इसके बारे में कि आप बीबी कप, बटन कप एक्सल सेट, ठीक है, बीबी कप एक्सल सेट कैसे गोली ग्रीसिंग और कैसे इसको चेंज किया जाता है, इसके बारे में एक वीडियो लाइए। मैं इसके बारे में एक वीडियो लाने वाला हूँ, बहुत ही स्टेप बाय स्टेप और अच्छी तरीके से बताने वाला हूँ। तो ये जो साउंड का जो प्रॉब्लम आता है गाइज, तो ये यहीं से आता है और कहीं से नहीं आता। आप जब पैडलिंग करते हैं तो उसका साउंड इसी एक तरीका से आता है, ठीक है। यहाँ का जो साउंड आता है पैडलिंग जब आप करते थ्रस्ट पड़ता है तो कट कट कट, और कोई एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं आता है। और आपका जब थ्रस्ट जब कंप्लीट हो जाता है, जब आप रेगुलर साइकिलिंग कर रहे हैं और आपका साइकिल स्पीड हो गया, ठीक है, स्पीड होने के बाद जब आप पैडलिंग करते हैं तो एक आवाज़ और आता है कट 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 कट। ये ज़्यादा करके जो ये साउंड का प्रॉब्लम आता है वो ओल्ड साइकिल में ही आता है, ठीक है, न्यू साइकिल में नहीं आता है। और न्यू साइकिल में बाय द वे अगर आता है तो कोई साइकिल में आता है तो उसका सोल्यूशन क्या है, वो किस जगह से आता है। तो ये देखिए, ये जो हमारा फिरव्हील जो देख रहे हैं, ठीक है, ये जो बैक साइड वाले जो फिरव्हील देख रहे हैं, ठीक है, जब हम लोग पैडलिंग करते हैं तो ये हमारा जो चलता है तो ये जो है प्ले हो जाता है, ठीक है, ये प्ले हो जाता है। हालांकि वो जो कट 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 का जो आवाज़ आता है सुनने में तो बहुत ही ख़राब लगता है, एकदम शांत जगह में आपको वो आवाज़ जो है साउंड जो है पता चलेगा, वरना नहीं पता चलेगा, ठीक है। तो वो कट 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 का जो आवाज़ आता है वो यही फिरव्हील से आता, प्ले हो जाता है, ठीक है। और आपको जो है न्यू साइकिल में अगर आता है तो उसका भी जो है कहता शुरू से ही हल्का प्ले रहेगा। उसके बाद तो वो आपको जो साइकिल जब आप नया लिए हुए हैं तो 15 दिन 20 दिन 1 महीने के बाद वो साउंड चालू होता है, वरना नहीं होता है। शायद साइकिल में ऐसा प्रॉब्लम आता है, वरना नहीं। तो ये फिरव्हील अगर आप चेंज करवा देते तो साउंड का प्रॉब्लम खत्म हो जाता है। किंबा ये जो प्लेट देख रहे हैं फिरव्हील का,
ठीक है। ये प्लेट को खोल के एक वाशर लगता है, ठीक है, वो आप अपने से नहीं कर पाइएगा, मैकेनिक के पास ले जाएं, ठीक है, साइकिल शॉप में, और वहाँ बताइएगा तो वो आपको प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा, या फिर ये फ्री व्हील को चेंज करना पड़ेगा। तो आपको जो साउंड का जो प्रॉब्लम आता है कट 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 का साइकिलिंग जब स्पीड करते हैं तब, तो वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा आपका। और जो मेन प्रॉब्लम हम बताएं जो कट कट का, वो देखिए ये बटन कप एक्सल सेट से आता है। तो आप साइकिल शॉप में ले जाएं, किंबा अगर आपके पास टूल्स है तो आसानी से, अगर आपके पास से कहता वायरिंग सिस्टम वाली लगी हुई है तो खुद से ना करें, वो साइकिल शॉप में ले जा करके करें, ठीक है। और अगर आप खुद से अगर कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, आप खुद से कर लीजिएगा। ये रिंग को खोलना है, ठीक है, ये रिंग को खोलना है, और ये कप को आपको टाइट करने के बाद फिर ये रिंग को टाइट कर देना है, ठीक है, फुल टाइट देना आपको ये कप को, ठीक है। और ये थोड़ा अगर नया साइकिल है तो थोड़ा हिसाबे से टाइट करें, वरना दागी वगैरह लग जाएगा, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान दें। और अगर आप खुद से कर सकते हैं तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो साइकिल शॉप में ले जाकर के करवा लें। सो गाइस, आशा करता हूँ मैं आप लोग को अच्छी तरीके से बता दिया हूँ कि नॉइस का जो प्रॉब्लम आता है, साउंड का जो प्रॉब्लम आता है, पैडलिंग का जो थ्रस्ट होता है तो किस जगह से आता है। सो गाइस, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन प्रेस कर दें। लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी तरह के वीडियो लाता रहता हूँ। और अदर दोस्तों को जरूर शेयर करें लाइक करने के बाद, जी गाइस, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा नॉलेजफुल वीडियो है और अदर दोस्तों को काम में आने वाला ये वीडियो है। सो गाइस, इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।